देख लीजिए दोस्तों, इस औषधि का प्रयोग करके अपने बालों को घने मुलायम काले कर लो दोस्तों। तो दोस्तों इसका तेल सिद्ध किया जाता है दोस्तों राई के तेल पे, या फिर नारियल के तेल पे, या फिर तिल के तेल पे। तो दोस्तों इसका 200 ग्राम पंचांग ले लो दोस्तों और साफ़ सुथरा कर लो, और बढ़िया 300 ml करीब तेल ले लो दोस्तों। तेल को बढ़िया गर्म करो और इसके टुकड़े टुकड़े करके और उस तेल में डाल दो और बढ़िया धीमी आंच में पका के, और जब ये पत्ते पूरे जल के काले हो जाएं और तेल भी काला हो जाए, बढ़िया छान के रख लो और बालों में इसको लगाओ। लगाने से बाल